देखिए देखिए इसके नीचे लेग लगाए गए हैं और ये बहुत ही अच्छा लगता है डिजाइन। इसके अंदर ये 2 पिलर दिए गए हैं, ये देखिए तो बहुत ही अच्छा लगता है। दूर से देखिए एक और बहुत ही अच्छा लगता है डिजाइन। इसके अंदर ये 2 पिलर दिए गए हैं 4 के, ऐसे ही एक गेट इधर बनाया गया है। ये देखिए ये बहुत ही अच्छा लगता है डिजाइन। तो दोस्तों इसके एक डबल दिया गया है इसके अंदर, ये है देखिए ऊपर से बहुत ही अच्छा लगता है डिजाइन। शीशा लगाया गया है। पीछे भी देखिए ये बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों। अगर आपको हमारा डिजाइन अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे वीडियो को पूरा देखना। थैंक यू दोस्तों।